पति का दिल दुखाती हैं आप। कोशिश तो नहीं रहती पर ऊंच नीच तो हो ही जाती ना। तो चलिए शुरू करते हैं। आखिर इंसान है, गलतियां तो इंसान से ही होती है ना। तो ऊंच होती है कि नहीं? थोड़ा कभी आवाज चल जाता है, रेस हो जाते हैं, क्यों हिला डाला ना। एग्रेशन आ तो जाता पति सुन लेते हैं कि वो भी सुना देते हैं? नहीं, बेचारे सुन लेते। बहुत अच्छे मैं उनकी अच्छाई का फायदा तो नहीं उठा रही हैं? बोलते हैं कि तू ना मेरी अच्छाई, मैं शांत रहता हूँ ना, तू मेरी अच्छाई का फायदा तो नहीं उठाती। तिलक क्यों लगाते हैं और चोटी क्यों रखते हैं? चोटी इसलिए रखते हैं, ये एंटीना है। गुरुजी, अगर बहू सास को मार दे तो क्या पाप लगता है? वाह दीदी, वाह दीदी। नहीं दीदी वाह दीदी। सास का मर्डर कर दिया। जैसे दो चार झापड़ मार दिया हो। अब किसने मारा? सास ने, बहू ने सास को मारा। आपने तो नहीं मारा? नहीं। तो आपकी सहेली है? जी। तो उसने अपनी सास को 3-4 जमा दिए। यार, तुम्हारे बाप ने तुम्हें कैसा पैदा किया? तुम्हारे बाप ने तुम्हें कैसे पैदा किया? अरे पत्नियां चाहें तो अपने पति को तो वश में कर लेती हैं। अरे बाप रे, ये तो धोती खोल रहा है। जो चाहे जहाँ चाहे वहाँ ले जाए। आप कैसी पत्नी वश में नहीं कर पा रही हो? उसमें के है ही नहीं ना। जो बस में कर लूं मैं। अरे आपको आता नहीं है बस में करना। अच्छा, अब आप हो ही नहीं साल भर से। कैसे करना चाहिए मुझे बता। गुरु 43 साल का हो गया, मैंने ऐसे गुरु कहीं देखे नहीं। इतने सुंदर गुरु मेरे। नहीं, झूठ बोल रहा है। इतने ज्ञानवान, क्या घुंघराले बाल मेरे गुरुजी के, क्या जा रहे। जोरदार तालियां मेरे गुरुजी के लिए। यही नहीं, अभी और सुनिए। भगवान श्री कृष्ण की भलाइयां क्यों नहीं लेते? मैंने कहा वो तो काले हैं, उनको क्या नजर लगनी है? नजर तो मेरे गुरुजी को ना लग जाए। गुरु मेरी जान है, गुरु मेरी जान है, गुरु मेरी जान ही है। लड़का कमाता है? हाँ, अपना बिजनेस करता है। अच्छा, काय का बिजनेस है? हेलमेट का काम करता है। तो जो एक बार के पटकने में टूट जाता है वो वाला? पढ़ते भी हो? पढ़ते हैं। क्या पढ़ते हो? अभी स्कूल में पढ़ते हैं। स्कूल में? अभी स्कूल में पढ़ते? अच्छा, घर में नहीं पढ़ते? हमारे बागेश्वर धाम में एक आदमी ने पंखा दान दिया। पंखा 1100 रुपया। दान तो दान होता है, उसमें कोई दिक्कत नहीं है, 1100 का हो या 100 का। बात तो सही है। 1100 का सीलिंग फैन दिया, 3 पंखी वाला, और तीनों पंखियों में 3 पीढ़ियों का नाम लिख दिया। अरे बाबा। एक पंखी पे लिखा राम जी भाई। अच्छा। दूसरे पर पूज्य पिताजी श्याम जी भाई। बड़ा हरामी हो बेटा। और तीसरी पंखी पर पूज्य दादाजी नाम जी भाई। तुम्हें शर्म है? कुछ शर्म आया है? बताओ, 1100 में तीनों पीढ़ियां घूम रही हमारे आश्रम। गुरुजी, हमको जैसे थोड़ा दिमागी प्रॉब्लम है। अच्छा, क्या दिमाग बाहर आ जाता? कभी कभी ठीक रहता है और कभी कभी जैसे लगता है कि किसी के मार दे, किसी के कुछ कर दे। अरे बड़े खतरनाक लोग हैं। पति को मार तो नहीं देती हो? झनझनाहट टाइप के। योग किया करो, योग। क्या करोगी? क्या कहे हैं?
गुरुजी, कुंवारी लड़कियां माता पिता के पैर क्यों नहीं छूती हैं? मुझे तो पता ही नहीं था। क्योंकि लक्ष्मी मानते ना हमारे यहाँ लड़की को। जो सास ससुर होते हैं उनके पैर क्यों छूती हैं फिर? सही पकड़े हैं। क्योंकि वो रिश्ता बदल गया। माता पिता क्यों बोला जाता है फिर? सास ससुर माता पिता जैसे हैं। तो फिर पैर क्यों छुपाते हैं? साले का खोपड़ी तोड़ साले का। आपका क्या मन है, सास से पाँव तुम छुपाओगी अपने? ए सासू माँ चल पाँव छू, ऐसा तो नहीं? उल्टा सीधा उपज काहे आ रही है लड़कियों के? हाँ भाई, कैसी लगी? तुम चाहती क्या हो? पति ड्रम में जाए, सास पाँव छुए, ये सब क्या चल रहा है? प्यारी समझ गई। पति का दिल दुखाती हैं आप। कोशिश तो नहीं रहती, अच्छा, पर ऊंच नीच तो हो ही जाती ना। पर ऊंच नीच तो हो ही जाती ना, आखिर इंसान है, गलतियां तो इंसान से ही होती है ना। तो ऊंच होती है कि नीच? कभी आवाज चल जाता है, रेस हो जाते हैं, एग्रेशन आ तो जाता पति सुन लेते हैं कि वो भी सुना देते हैं? नहीं समझ रहे हो? समझ रहे हो आप? नहीं, बेचारे सुन लेते। मेरे पति बहुत अच्छे। मैं उनकी अच्छाई का फायदा तो नहीं उठानी है? बोलते हैं कि तू ना मेरी अच्छाई, मैं शांत रहता हूँ ना, तू मेरी अच्छाई का फायदा तो नहीं उठाता। सही पकड़े हैं। अभी भी बेचारे मैं 10-9 दिन से बाहर हूँ, अभी भी 2 बच्चे संभाल रहे। मैं संगम नहा के आई, आपसे मिलने आई। उनको भी ले आती, वो भी बेचारे नहा। वो बोले चैनल को सब्सक्राइब करो पहले। हाँ जल्दी करो, मुझे पता है कि आप लोग नहीं करते, वीडियो देखते हो लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते।